क्योंकि अगर किसी को खांसी शुरू हुई है, डॉक्टर के ट्रीटमेंट के बाद वो खांसी 15 दिन से ज़्यादा लंबी नहीं चलनी चाहिए। अगर चल रही है तो ज़रूर कोई ना कोई क्रॉनिक बीमारी का आभास या मरीज उससे ग्रसित हो सकता है, तो उसे अपनी जांच जरूर करानी चाहिए 15 दिन से ज़्यादा की खांसी।